أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. صدق الله العظيم. الحمد لله. अभी आपके सामने सूरह फुरकान का दूसरा सबक यानी आयत नंबर 10 से आयत नंबर 20 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। अब सबसे पहले इन आयात का तर्जुमा और फिर कल जो हमने आयात तिलावत की थी उनमें से गालिबन दो की तफसीर रह गई थी, पहले उनकी तफसीर बयान करेंगे और फिर आज जो आयात तिलावत की इसकी इंशाल्लाह तफसीर बयान करेंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह।
अल्लाह ताला हम सब के लिए आसान बनाए, और कुरान मजीद के अहकाम पे अमल करना, कुरान मजीद को समझना हमारे लिए आसान बना दे। تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك، تبارك بہت برکت والا ہے، تبارك بہت برکت والا ہے، الذي وہ ذات جو انشاء اگر چاہے جعل وہ بنا دے لکا آپ کے لیے خیرہ کوئی بہتر من ذالک اس سے جنات باغات تجری کے بہتی ہے من تحتها ان کے نیچے سے الانہار نہریں کہ ان کے نیچے سے کیا بہتی ہے نہریں بہتی ہے بڑی برکت دینے والی ہے وہ ذات اگر چاہے تو بنا دے آپ کے لیے بہتر اس سے باغات جن کے سامنے نہریں بہتی ہے وَيَجْعَلْ لَكَ اور وہ بنا دے لَكَ آپ کے لیے قصورا محل آپ کے لیے محلات بنا لے اور وہ بنا دے آپ کے لیے کیا محلات بلکہ کذبوا ان سب نے جھٹلایا قیامت کو کذبوا ان سب نے جھٹلایا قیامت کو فَأَعْتَدْنَا اور ہم نے تیار کر رکھی ہے لمن اس کے لیے جو کذب جھٹلائے بالساعت قیامت کو ان کے لیے کیا تیار کر رکھی ہے بھڑکتی ہوئی آگ سعیرہ بلکہ جھٹلایا ہے ان لوگوں نے قیامت کو اور تیار کی ہے ہم نے اس شخص کے لیے جس نے جھٹلایا قیامت کو بھڑکتی ہوئی آگ اذا رأتهم جب وہ دیکھے گی انہیں من مکان بعید دور جگہ سے مکان بعید دور جگہ سے سمعوا تو وہ سب سنیں گے لہا اس کی تغیظاً غسیلی والی آواز و زفیرہ اور چیخنا چلانا وَإِذَا أُلْقُوا اور جب وہ سب ڈالے جائیں گے مِنْهَا اس میں سے مَكَانًا ضَيِّقًا کسی تنگ جگہ میں جب وہ ڈالی جائیں گی اس کی کسی تنگ جگہ میں مقرنین اور وہ سب جکڑے ہوئے ہوں گے جکڑے ہوئے ہوں گے دعو وہ سب پکاریں گے ہنالک وہاں ثبور ہلاکت کو لا تدعو تم سب مت پکارو آج ثبور واحد ایک ہلاکت کو وَدْعُوا اور تم سب پکارو ثُبُورًا كَثِيرًا بہت سی ہلاکتوں کو قُلْ آپ کہہ دیجیے اَذَلِكَ کیا یہ خیرن بہتر ہے ام جنت الخلدی یا ہمیشگی کی جنت یہ بہتر ہے یا ہمیشگی کی جنت الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقین سے جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقی لوگوں سے کانت وہ ہے لہم ان کے لیے جزا ان بدلہ و مصیرہ اور ٹھکانہ یعنی یہ ان کا بدلہ ہوگا و مصیرہ اور لوٹ کر جانے کی جگہ ہوگی لہم ان کے لیے فیہا اس میں ما جو یشاؤن وہ چاہتے ہوں گے وہ ہوں گے یعنی ان کے لیے ان باغات میں ہوگا جو وہ چاہیں گے خالدین سب ہمیشہ رہنے والے کان علی ربک یا آپ کے رب پر ہے وعدہ مسئولہ وعدہ قابل طلب وعدہ طلب کیا ہوا
वादा तलब किया हुआ। वयौम यहशुरुहुम, और जिस दिन, वयौम और जिस दिन, यहशुरुहुम वो इकट्ठा करेगा उन्हें, वमा यअबुदूना और जिसकी वो सब इबादत करते थे, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा, जिस दिन वो उन्हें इकट्ठा करेगा और जिसकी वो सब इबादत किया करते थे अल्लाह के अलावा उनको, फयकूलु तो फिर वो कहेगा, अअन्तुम अज़ललतुम, क्या तुमने गुमराह किया था इबादी मेरे बंदों को, हाउलाई इनको, अम हुम ज़ल्लु सबील, या वो सब गुमराह हो गए थे, भटक गए थे सबील रास्ते से। कालू वो सब कहेंगे, सुभानक पाक है तू, मा कान यंबगी, नहीं था लायक लना हमारे लिए, अन्नतखिदा कि हम बनाते, मिन दूनी का तेरे अलावा, मिन अलिया कारसास, वलाकिन मत्ताहुम, लेकिन तूने फायदा दिया उन्हें, व आबाहुम और उनके बाप दादा को, हत्ता नसु जिक्र, यहाँ तक कि वो सब भूल गए जिक्र को, तेरी याद को, व कानू और वो सब थे, कौम बूरा हलाक होने वाले लोग, और वो सब हलाक होने वाले लोग थे, फकत कज़्ज़बूकुम, तो यकीनन उन सब ने जुटला दिया तुम्हें, बिमा तकुलूना उन बातों में जो तुम सब कहते थे, फमा तस्तफीऊना तो तुम ताकत नहीं रखते थे, सरफन हटाने की, वला नसरा और न किसी मदद की, फमन यज़लिम मिनकुम और जो जुल्म करेगा तुम में से, नुज़िक हो हम चकाएंगे उसे आज़ाबन कबीरा, बहुत बड़ा आज़ाब, वमा अरसलना और हमने नहीं भेजा कबल का आपसे पहले, मिनल मुरसलीन रसूलों में से कोई, भेजे हुए में से कोई, इल्ला इन्नहु मगर बेशक वो लोग, लयकुलूना यकीनन वो सब खाते थे, अब ताम खाना, व यमशूना और वो सब चलते थे, फिल अस्वाक के बाजारों में, वजालना और हमने बनाया बाज़कुम तुम्हारे बाज़ को, लिबाज़ इन बाज़ के लिए, फितनतन फितना आजमाइश, अतस्बिरूना क्या तुम सब सब सब्र करते हो, व काना रब्बुका और है आपका रब, बसीरा खूब देखने वाला, और आपका रब क्या है, खूब देखने वाला है। तो ये इन आयात का तर्जुमा आपके सामने बयान कर दिया, उम्मीद करता हूं कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने बयान करेंगे। कल आयत नंबर 7 जो है उसकी तफसीर हम बयान कर रहे थे, وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، इसमें हमने ये पढ़ा कि तमाम अंबिया और रसूलों में इंसानी लवाजमात होते हैं, जो इंसानियत का तकाजा है, बशर होने का तकाजा है, चूंकि अंबिया और रसूल वो भी बशर ही में से, इसलिए बशरियत के जो तकाजा है वो सब भी उन्हें हासिल होंगे। अलबत्ता आम इंसानों पे उन्हें दीनी और अखलाकी एतबार से इम्तियाज हासिल होता है, आम इंसानों के मुकाबले में मासूम होता है नबी, अल्लाह ताला की तरफ से उसे जमानत और गारंटी हासिल होती है कि उससे कोई गुनाह सरजद नहीं होने दिया जाता। तो मुशरिकों का अकीदा ये था कि बाजारों में चलना फिरना ये आयब है, इसी वजह से बाजारों में जाने वाले रसूल को रसूल मानने के लिए तैयार नहीं थे। हालांकि हकीकत ये है कि सौदा लाने के लिए या किसी और अच्छे काम के लिए बाजार में जाना ये आयब की बात नहीं है, अलबत्त दुरुस्त बात यह है कि मसाजिद की फजीलत बाजारों के मुकाबले में तो अपनी जगह मुसल्लम है, मस्जिदों में अल्लाह ताला की इबादत होती है, उन्हें साफ सुथरा रखा जाता है, जबकि बाजारों में बाज़ औक़ात धोखा होता है, वादा खिलाफी होती है, नाप तोल में कमी के वाक़यात पेश आते हैं। तमाम जायज़ काम के लिए बाजार जाना ममनू नहीं है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने शागिर्द से फरमाया, चलो बाजार चलते हैं। उन्होंने अर्ज किया, क्या आपने कोई सौदा खरीदना तो नहीं है?
फिर वहां जाने का फायदा क्या है? आपने फरमाया, बेवकूफ, हम बाजार जाके लोगों को सलाम करते हैं तो हमें नेकियां हासिल होती है। अस्सलाम वालेकुम कहने से 30 नेकियां तो हासिल हो गई। चलो चलते हैं, वापस आकर फिर 10 और तस्वीर तदरीस में मसरूफ हो जाएंगे। तो मतलब नेक काम के लिए बाजार जाने की कोई ऐब की बात नहीं है, अलबत्त बगैर जरूरत या किसी गलत मकसद के लिए बाजार जाना यकीनन गुनाह का बायस होगा। और गलत काम अगर मस्जिद में भी करेगा तो वो गलत ही होगा, बल्कि बाजार के मुकाबले में डबल गुना लाजिम आएगा। तो कुफार और मुशरिकीन नबी की नबूवत और रिसालत पे ये एतराज भी करते थे, लौला उन्जिल अलैहि मलक फयकून माहु नजीरा, लौला उन्जिला इलैहि मलकुन फयकून माहु नजीरा। अल्लाह के नबी के साथ एक फरिश्ता क्यों नहीं उतरता जो हमेशा उसके साथ रहे, लोगों को बताए कि ये अल्लाह का रसूल है, और वो लोगों को उनके बुरे अंजाम से डराए। इस एतराज का जवाब अल्लाह ताला ने सूरतुल अनाम में दिया है, अल्लाहु आलम हैथु यजअलु रिसालता, वो खूब जानता है कि रिसालत को कहाँ रख रहा है। वो इंसानों की इस्तेदाद और सलाहियत के मुताबिक ही मनसबी रिसालत के लिए इंतखाब करता है। नबुवत और रिसालत किसी की को ख्वाहिश और कोशिश से नहीं मिलती कि किसी को ख्वाहिश और कोशिश से नबुवत मिल जाए, रिसालत मिल जाए तो इस तरह नहीं मिलता, बल्कि ये तो अल्लाह ताला की मेहरबानी होती है। तो फरमाया, अगर इनकी ख्वाहिश के मुताबिक हम किसी फरिश्ते को नबी बना के भेजते हैं तो उसकी दो सूरतें थी, या तो फरिश्ता इंसानी शक्ल में आता या अपनी असली शक्ल में। अगर इंसानी शक्ल में आता तो फिर वही एतराज होता कि ये इंसान है, हम इसकी पैरवी क्यों करें, और अगर फरिश्ता अपनी असल शक्ल में नाजिल होता तो इंसान उसकी ताब न ला सकते, फौरन हलाक हो जाते। तो इंसानों का फरिश्तों से फायदा उठाना ये किसी तौर पर भी मुमकिन नहीं। इंसानों की रहनुमाई के लिए इंसान का रसूल होना ही काबिल अमल है, इंसान का रसूल होना ही काबिल अमल है। कुफार और मुशरिकीन कहने लगे, अगर नबी के साथ फरिश्ता नाजिल नहीं होता तो कम अज कम इतना होता कि अव युल्का इलैहि कंजुन, उस पे कोई खजाना उतारा जाता। अल्लाह का रसूल मालदार आदमी होता, उसके नौकर चाकर होते, आलीशान मकान होता, तो फिर भी हम समझते कि ये अल्लाह का रसूल है। मक्के वालों ने भी यही कहा था कि हम इस यतीम को कैसे नबी तस्लीम कर लें। अगर वही का नुजूल मक्के या ताइफ के किसी बड़े सरदार पे होता तो हम मान भी लेते, कहते अव तकून लहू जन्नत याकुलु मिन्हा, या उसका कोई बाग होता जिससे वो खाता पीता, फिर भी हम कहते कि ये कोई बड़ा आदमी है। वही का नुजूल इस पर मुमकिन है, मगर नबुवत के इस दावेदार के पास तो कुछ भी नहीं, इसलिए हम इसकी रिसालत को मानने के लिए तैयार नहीं है। इसके बरक्स वकाल अलिमून इन तत्तबिउन इल्ला रजुलन मसहूरा, इन जालिम लोगों ने कहा कि तुम तो एक सहरज़दा आदमी की पैरवी कर रहे हो। तुम तो क्या कर रहे हो, एक सहरज़दा आदमी की पैरवी कर रहे हो। इस पर तो जादू किया गया है जिसकी वजह से ये बहकी बहकी बातें करता है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, इसकी आवाज दुरुस्त नहीं है, तुम इसके पीछे कैसे लग रहे हो। तो इस किस्म की बेहूदा बातों के जरिए मनसबी रिसालत पे एतराज करते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, उन्ज़ुर कैफ़ ज़रबू लकल अम्साल, ऐ पैगंबर, आप देखें कि इन बदबख्तों ने आपके लिए कैसी कैसी मिसालें बयान की है। ये लोग अपने बातिल अकायद की वजह से फजल्लू गुमराह हो गए, और गुमराही में इस कदर दूर जा पड़े, फलाए सफी सबीला,
किसी भी रास्ते पे चलने की सलाहियत ही से महरूम हो चुके हैं। इसी बातिल ख्याल में मुब्तला है कि इंसान रसूल नहीं हो सकता। तो गोया बशरियत मनसब नबूवत की मुनाफी है। ये बदनसीब लोग नहीं देखते कि अल्लाह ने अपने नबी को कितना कमाल और शरफ बख्शा है, उसका अखलाक कितना पाकीजा है, उसका किरदार कितना बुलंद है। नबी के अखलाक और किरदार पे मुखालिफ तरीन आदमी भी कभी उंगली नहीं उठा सकता। ये लोग दुनिया के माल और दौलत को नबूवत के लवाजिम समझ रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत और गुमराही का बायस है। आज भी दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो हिदायत को माल और दौलत के पैमाने से नापते हैं। यही दौलतमंदी है जो इंसानों की गुमराही का सबब बनती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदा अल इस्लाम व गरीबन व सयाऊद कमा बदा, कि दीन इस्लाम की इब्तिदा गरीबों से हुई है और आखिर में भी ये गरीब तबके में सिमट के रह जाएगा। अक्सर निचले और दरमियाने तबके के लोग ही हिदायत कबूल करते हैं। दुनियावी एतबार से आला दर्जे के लोग कम ही इस तरफ आते हैं। अलबत्त जब मजबूर हो जाए तो फिर उनका दीन की तरफ आना मुमकिन हो जाता है। अबू सुफियान की मिसाल आपके सामने है। मुसलमानों के खिलाफ 20 साल तक लड़ता रहा। फतह मक्का पे जब कोई सूरत बाकी न रही तो इस्लाम कबूल कर लिया। तहम बाद में उनकी हालत बहुत अच्छी हो गई और नबी के साथ कमाल दर्जे की मोहब्बत का सबूत दिया। तबारक अल्लज़ी इंशा अजअल लक खैरन मिन ज़ालिका जन्नतिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार। बरकत देने वाली है अल्लाह ताला की जात। इंशा अजअल लक खैरन मिन ज़ालिक, अगर वो चाहे तो बना दे आपके लिए इससे बेहतर। मतलब ये कि काफिर और मुशरिक लोग तो आपके लिए बागात, कोठी, खजाना और नौकर चाकर का मुतालबा कर रहे हैं, मगर अल्लाह ताला तो इन चीजों से कई ज्यादा आपको अता करने पे कादिर है। जन्नत इन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, वो ऐसे बागात इनायत कर सकता है जिनके सामने नहरें बहती होंगी। सिर्फ बागात ही नहीं बल्कि वह जान का कसूरा, वो आपको मनपसंद महल्लात भी दे सकता है। वो आपके लिए मनपसंद महलात भी तैयार कर सकता है, बना सकता है। उसके खजाने में कोई कमी नहीं है। वो न सिर्फ जन्नत में आलीशान महल देगा बल्कि इस दुनिया में भी अता करने पे कादिर है। तो मोतरिजीन का एतराज बेहुदा है कि नबी के पास मालो दौलत, जर और जवाहिर, बागात और मकानात होने चाहिए। तो नबुवत और रिसालत के लिए ये चीजें जरूरी नहीं है। नबुवत और रिसालत के लिए ये चीजें जरूरी नहीं है। बात समझ आ गई? ये तो इजाफी चीजें हैं। अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपनी हिकमत के मुताबिक अता कर देता है। नबी के लिए तो इल्म, इस्मत, पाकीजगी और आला अखलाक की जरूरत है जो उसे इस दुनिया में मुयस्सर आते हैं। तहम अल्लाह के नबी दुनिया में मसाइब और तकालीफ बर्दाश्त करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं और आखिरत में बेहतर अजर के उम्मीदवार होते हैं। अबू उमामा से एक मरतबा इमाम अहमद और इमाम तिरमिजी ने रिवायत नकल की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे पेशकश की कि अगर मैं चाहूँ तो मेरे लिए मक्का की पथरीली जमीन सोने की बना दी जाए। मैंने इस पेशकश के जवाब में अर्ज किया कि परवरदिगार, मुझे उस चीज की जरूरत नहीं है बल्कि मैं तो ये चाहता हूं, अशबाउ यौमन व अजूउ यौमन,
एक दिन पेट भर के खाऊं और दूसरे दिन भूखा प्यासा रहूं। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, कि जब मैं भूखा होऊंगा तो इलाई का तो तेरे सामने गिड़गिड़ाऊंगा, और जब पेट भरा हुआ होगा हमिद तो का व शकर तो का तो तेरी तारीफ बयान करूंगा, तेरा शुक्रिया अदा करूंगा। तो बहरहाल मुझे दुनिया के इन खजानों और मालो मता की जरूरत नहीं है। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मौके पर मेरे पास फरिश्ता आया और कहा कि परवरदिगार आपको सलाम कहते हैं और साथ में ये भी फरमाते हैं, इनशित नबीयन आबदन औशित नबीयन मलिका, कि अगर आप चाहे तो नबी और अल्लाह के इबादत गुजार बन जाए, या चाहे तो नबी और बादशाह हो। तो फरमाते हैं कि पास ही जबराइल अलैहि सलाम भी खड़े थे, उन्होंने मुझे इशारे से कहा कि आप तवाजो वाली बात पसंद करें। चुनांचे मैंने उस फरिश्ते से कहा कि मैं नबुवत और अब्दियत का तलबगार हूँ, मुझे बादशाहत की जरूरत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना तनावुल फरमाते तो निहायत आजिजी के साथ बैठ के खाना खाते, आपने कभी टेक लगा के खाना कर नहीं खाया, और न ही आजकल के तरीके के मुताबिक कभी मेज कुर्सी पे बैठ के खाना खाया, खड़े होके बल्कि इनके सारे के साथ बैठकर आपने आकुलो कमाया कुल लब्दो, मैं तो इस तरह खाना खाता हूँ जिस तरह अल्लाह का कोई बंदा गुलाम खाना खाता है। तो उमर रजी अल्लाह तआला की रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पे चटानी के निशान देखे तो आप दीदा हो के अर्ज किया, हुजूर कैसरो कसरा के बड़े बड़े नाफरमान वो ऐश व इशरत में जिंदगी बसर कर रहे हैं, जबकि आप अल्लाह के बरगुजीदा रसूलों के उसरत का वक्त गुजार रहे हैं, तकलीफ का वक्त गुजार रहे हैं। आपने पुरजोश अंदाज में फरमाया, अफी हादा इब्न अल खत्ताब, ए खत्ताब, आप इस किस्म के तसव्वुरात में पड़े हुए हैं। इन आराम पसंद लोगों की हालत तो यह है, उज्जिलत लहुम तय्यिबातुन फी हयाति दुनिया, कि इनको सारी भलाइयां और ऐशो आराम दुनिया में ही दे दिया गया, जबकि आखिरत में ये लोग तही दामन होंगे। क्या तुम्हें ये बात पसंद नहीं है कि अहले ईमान को बेहतरी की सारी चीजें आखिरत में नसीब हो और ये लोग वहां महरूम रहे। आखिरत में इन लोगों के पास कुफर शिर्क और मासी के पलंदों के अलावा कुछ नहीं होगा, अगरचे सहाबा को बाद में अल्लाह ताला ने बहुत माल और दौलत भी दिया, मगर वो हमेशा इस ख्याल में मुतफकिर रहते थे कि कहीं आखिरत के हमारे अजर में कमी ना आ जाए। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कसीरुल माल सहाबी थे, बड़े फयाज भी थे। एक मौके पे आपके सामने बेहतरीन गोश्त के साथ खाना आया तो देख के रोने लगे, हत्ता कि आपसे खाना नहीं खाया गया, कहने लगे इतनी अच्छी नेमतें खा लूं तो क्यामत वाले दिन अल्लाह ताला कहीं ये ना कह दे कि मैंने तुम्हें सारी नेमतें दुनिया में ही दे दी थी और इस तरह मैं आखिरत की वजह से महरूम ना रह जाऊं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, पैगंबर ये कुफार और मुशरिकीन आपकी किसी कमजोरी या खामी की वजह से तकदीब रिसालत नहीं करते, बल्कि बंद कर दबू बिस्सा आतिम, दर हकीकत इन्होंने वकूए क़यामत को जुटलाया है। वो ऐसा से जिम्मेदारी से कतअ महरूम होता है। तो कुफर और शिर्क की बुनियाद आमतौर पर ऐसा से जिम्मेदारी है,
महरूमी होती है जब किसी आदमी को ये वहम हो जाए कि उससे पूछा नहीं जाएगा, कोई कयामत नहीं आएगी, ना कोई हिसाब किताब की मंजिल होगी, ना जन्नत और दोजख का कोई तसव्वुर है, तो फिर इंसान छूट जाता है, वो किसी चीज की परवाह नहीं करता, बल्कि जो चाहे आजादी के साथ करता रहता है, ना उसे अपनी किसी कौल का ख्याल आता है, ना किसी अमल की जिम्मेदारी की तरफ ध्यान चलाता है। तो ऐसे मादर पिदर लोगों के लिए वो आतना लिमन करता विसाद साइरा, जिन्होंने क्यामत का इनकार किया, हमने भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। क्यामत वाले दिन उनका ही यही ठिकाना होगा जिस क्यामत की तकदीब करते, वो उनके लिए अबदी सदा का मोजब बन जाएगा। इदारा तुम नि मकान बाईदिन, जब वो दोजख इनको दूर से देखेगी, समीउ लहा तगयुज व ज़फीरा, तो वो लोग उसके जोश और चिल्लाने की आवाज को सुनेंगे, और ये इतनी सख्त और गजबनाक आवाज होगी कि वो दूर से ही नाकाबिले बर्दाश्त होगी। तो दोजख के जोश और गैस कबूल सब के मुतालिक अबू वायल फरमाती हैं कि वो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला नुमा के साथ कही जा रहे थे। एक बुजुर्ग सहाबी और अभी भी हमरा थे, रास्ते में लोहार की दुकान आई जहां लोहा आग में तपाया जा रहा था। उस भट्टी को देख के अतुल भाई का हाल तो खराब हो गया, अजाब इलाही का नक्शा आंखों में घूम गया, करीब तक क्या बेहोश होकर गिर पड़े। फिर आगे नहर के किनारे पे एक आतिशी भट्टी को जोश मारते हुए देखा। अतिम मसूद की जुबान से यह आयत निकली, इदा रहा तुम्हें मकान इम्बाई दिन समय उला तगैयुदा वज़फीरा। फिर आपने पलट कर देखा तो अभी गशी तारी हो चुकी थी। वो इस ख्याल में मुस्तरक हो गए कि अब दुनिया की इस भट्टी का ये जोश और खरोश है, तो जहन्नुम का जोश और खरोश किस कदर तुंद और तेज होगा। फैजा उल्कु मिन्हा मकानन तय्यिकन मुकर्रनीना, जब वो दोजा दोजा में किसी तंग जगह में जकड़े हुए डाले जाएंगे, दाऊ हुनालिका सुबूरा, तो उस वक्त वो हलाकत को पुकारेंगे और कहेंगे हाय हमारी हलाकत और तबाही। मुसनद अहमद की रिवायत में आता है कि इबलीस को दोजा की आग का लिबास पहनाया जाएगा। वो उस लिबास को अपने सर पे रख कर चीख और पुकार करेगा और हाय हलाकत कहता हुआ दौड़ेगा। उसके साथ उसके मानने वाले भी हलाकत और तबाही को पुकारेंगे। फिर उधर से जवाब आएगा, ला तदौल यौमा सुबूरा वाहिदा, आज सिर्फ एक हलाकत को ना पुकारो, बल्कि वदौ सुबूरा कसीरा, बहुत सी हलाकतों को पुकारो। आज तुम्हें हर अमली काम के लिए अलहदा अलहदा सजा मिलती है, तो तुम पे बहुत सी हलाकतें आएंगी, उन सबको पुकारो और किसी एक पे इक्तिफा ना करो। दोजख में तंग जगह में डालने के मुताबिक बाज़ रिवायत में आता है कि दोजख्तियों को किसी तंग और तारीख मकाम पर इस तरह ठोंस दिया जाए जिस तरह किसी पत्थर में खील जो है वो ठोंक दिया जाता है। इसके अलावा हशर के दिन की तंगी भी होगी, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ में सिखाया, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन ज़ीक़िद दुनिया व ज़ीक़ि यौमिल क़ियामा, ए अल्लाह मैं तेरी जात के साथ दुनिया और क़यामत के दिन को तंगी से पना चाहता हूँ, क़यामत के दिन की तंगी से पना चाहता हूँ। हशर की तंगी के बारे में रिवायत में आता है कि लोगों को पांव ठिकाने की जगह मुयसर नहीं आएगी, ऊपर से गर्मी और पसीना होगा,
और फिर दोजख की तंकीब। तो फरमाया, ऐ पैगंबर आप कह दीजिए, ऐ पैगंबर आप कह दीजिए, अजाल का खैर उन, क्या ये बात बेहतर है कि इंसान जहन्नुम की तंग और तारीख जगहों में जकड़ दिया जाए, हम जन्नतुल खुल्द लती वाइद अल मुत्तकून, या हमेशा का बाग बेहतर है जिसका वादा मुत्तकियों से किया गया। वो अल्लाह तआला की तौहीद को मानने वाले, कुफर शिर्क को मासी से बचने वाले लोगों से अल्लाह का वादा है कि वो अपनी हिम्मत के मकाम जन्नत में पहुंचाएगा, अपनी रहमत के मकाम जन्नत में पहुंचाएगा। और फिर उनका बदला भी बताया, कानत लहुम जुज़अ व मसीरा, यही उनका बदला और लूट कर जाने की जगह होगी। लहुम फी मा यशाउन खालिदीन, वहां उनके लिए हर वो चीज होगी जिसे वो चाहेंगे, वहां अपनी मनमारी मुरादें पाएंगे। ये नेमतें आरजी नहीं होगी और न खत्म हो जाए, खत्म हो जाने वाली। खालिदीन, जन्नती लोग हमेशा जन्नत पे रहेंगे, इनके इनामात भी लाजवाल होंगे। वहां से निकलने या किसी नेमत के खत्म हो जाने का कोई खतरा नहीं होगा। फिर फरमाया, कान आला रब्बी का वादा मसूला, वकान रब का वादा मसूला, अल्लाह तआला ने अपने फजल और करम के साथ ये वादा अपने जिम्मे ले रखा है कि जो पूरा होके रहेगा, और अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपनी रहमत के मकाम जन्नत में जरूर पहुंचाएगा। तो अल्लाह ताला ने इन आयात में दोनों मकामात का जिक्र कर दिया है, कयामत के मुनकरीन के लिए दोजख की तंग तरीन वादियां होंगी और उनके लिए भड़कती हुई आग। वो वहां हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे, न वहां से निकाले जाएंगे और न किसी नियामत में कमी आएगी। अल्लाह ताला ने इंसानों को मुखातब करके फरमाया कि देखो, इन दोनों मकामात में से कौन सा बेहतर है, और दोनों के लिए इनाम मुकरर किया। तो क़यामत के मुनकरीन के लिए दोज़ख की जो ये तंग तरीन वादियां हैं और फिर भड़कती हुई आग का अज़ाब, और इसके बरक्स मुत्तकीन के लिए हमेशा रहने के बागात होंगे, न वहां से निकाले जाएंगे और न किसी नेमत में कमी आएगी। अल्लाह ताला ने इंसानों को मुखातब करके फरमाया कि देख लो, इन दोनों मकामात में से कौन सा मकाम बेहतर है और तुम किसको पसंद करते हो, अब ये तुम्हारी मर्जी है कि अपने अकीदे और अमल की बिना पे जौन सा चाहो मकाम ले सकते हो। वयौमा यहबुदून मिन दूनिल्लाह, यहां से इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे, ठीक है। वयौमा यहशुरुहुम वमा यहबुदून मिन दूनिल्लाह, तर्जुमा पढ़ लिया है, इसकी तफसीर अल्लाह ने चाहा कल पढ़ लेंगे। दुआओं की दरख्वास्त है आप सबसे।